चला होगा वाकानेर में एक बॉडी हमने रिकवर की कादर अली और अपनी फैमिली के साथ वहाँ आता था नवल सिंह के घर इस दौरान नवल सिंह की ये बेटी नगमा का और नवल सिंह का अफेयर हुआ और कुछ झड़प हुई तो होली के दिन के आसपास उसने मर्डर कर दिया और काट के वहाँ से ले जाके वांकानेर में इसको दफन कर दिया અમદાવાદના તાંત્રિક હત્યાકાંડમાં એક મોટો ખુલાસો થયો છે નવલસિંહ નામના એક ગુવાએ બાર લોકોને મોતને ઘાટ ઉતાર્યા હતા તે કેસમાં આ બાર લોકોમાંથી જ એક તેની પ્રેમિકાનો મૃતદેહ મોરબીના વાંકાનેરથી મળી આવ્યો છે આ સમગ્ર ઘટના પર વિગતે વાત કરવી છે આ વિડીયો નમસ્કાર મિત્રો હું પાર્થ અને આપ જોઈ રહ્યા છો વેબ્સ ઓફ આજથી થોડા સમય પહેલાં અમદાવાદના સરખેદ પોલીસ સ્ટેશને નવલસિંહ ચાવડા નામના એક વ્યક્તિની હત્યાના ગુનામાં ધરપકડ કરી હતી તેની તપાસ કરતાં સામે આવ્યું હતું કે તેને તાંત્રિક વિદ્યાની આડમાં તેર લોકોને મોતને ઘાટ ઉતાર્યા પણ તેની વધુ તપાસ થાય તે પહેલાં જ તેનું પોલીસ કસ્ટડીમાં મોત નીપજ્યું હતું તેનું મોત કયા કારણોસર થયું તે પ્રશ્ન તો હજી ઊભો છે તેવામાં પોલીસ વધુ તપાસ કરતાં સામે આવ્યું છે કે નવલસિંહ ચાવડાએ જે બાર લોકોનો ભોગ લીધો હતો તેમાંથી એક તેની પ્રેમિકા નગમા પણ હતી તેનો મૃતદેહ મોરબીના વાંકાનેરથી મળી આવ્યો છે આ સંપૂર્ણ ઘટના પર જான் સાતના ડીસીપી શિવમ વર્મા શું બોલ્યા ચાલો સાંભળીએ પ્રાંતિક તપાસ મે کچھ ઈમ્પોર્ટન્ટ અપડેટ આયે હે જસે કે કલ આપકો પતા ચલા હોગા વાકાનેર મે એક બોડી હમે રિકવર કી હુ તો યે ઇસકા આપકો मिली थी इंफॉर्मेशन और तीन चार दिन से सरकेज पुलिस और जोन सेवन आई सी की पुलिस वहाँ पर सतर्क वॉच में थी और उसके बाद कल जो शक्ति है जो नवल सिंह का बाजा है उसके स्टेटमेंट के आधार पर पिन पॉइंट लोकेशन पे मोरबी पुलिस की मदद से एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के सामने उस बॉडी को हमने रिकवर किया है और वो बॉडी नगमा की है जो कादर अली जो दूसरे एक नवल सिंह का ये दूसरा व्यक्ति में उसकी बेटी है और इसके बारे में जानकारी ऐसी मिली है कि ये कादर अली और अपनी फैमिली के साथ वहाँ आता था नवल सिंह के घर इस दौरान नवल सिंह की ये बेटी नगमा का और नवल सिंह का अफेयर हुआ और कुछ झड़प हुई तो होली के दिन के आसपास उसने मर्डर कर दिया और काट के वहाँ से ले जाके वांकानेर में इसको दफन कर दिया आ सीवाय पर तांत्रिक हत्याकांड में नवल सिंह विरुद्ध बीजा विस्तार में फरियाद नोधाई है विषय पर शिवम वर्मा शू बोलिया चलो साहब सुरेंद्र नगर वाले में डिटेल ऐसी है कि जानकारी मिली है कि जो सुरेंद्र नगर में जो बनाव बना था फैमिली का उसमें नवल सिंह की लोकेशन वहीं पर है और नवल सिंह उसके बाद अपने घर रात में डेढ़ बजे के आसपास आता है और उसके हाथ में एक पोटला जैसा होता है जिसमें ज्वेलरी होने की शंका है तो ये सुरेंद्र नगर में अपडेट मिला है और इस्लाली में इस्लाली वाले जो फेटल दाखिल हुआ है उसमें स्टेटमेंट के आधार पर उसकी लोकेशन अहमदाबाद में ही थी तो यहाँ अहमदाबाद में अपने साले के घर आता है उसके बाद रात में लंच करने के बाद रात में डिनर करने के बाद वो तो वहाँ से जाता है बोलने के मैं किसी से मिलने जा रहा हूँ और रात में डेढ़ बजे वापस आता है और सुबह ऐसी खबर मिलती है कि विवेक जो है उसकी मृत्यु हो चुकी है और उसके दस दिन बाद वो अपनी वाइफ को और अपने लड़के को ऐसा जादू दिखाता है कि तुमको पैसे चाहिए थे तो मैं एक जादू तंत्र मंत्र से पैसे दिखाता हूँ और वो अपने अल, अपने टेबल के दराज में से डेढ़ लाख रुपए निकाल के जादू करके बताता है और यही ढाई लाख रुपए का जिक्र जो इनफॉर्मर है जिगर उसने भी जिक्र किया था कि उसके भाई का बॉडी में थी पर पैसे जो थे उसके मिसिंग थे बाकी पड़द्री वाला केस जो है जिसमें फैमिली की मुस्लिम फैमिली की हो की बात उसमें दाखिल हुई थी एडी जिसमें एक सुसाइड नोट पड़द्री पुलिस को वहाँ मिला था और जो हमको जो सुसाइड नोट मिला था यहाँ गाड़ी में से वो दोनों हैंड राइटिंग भी देखने में सिमिलर दिखती है और भाषा भी हिंदी है पर गुजराती में लिखी हुई है और कंटेंट भी एकदम सेम है तो ये तपास में इतने बुरा मिसा હજી આ મામલે બીજા ખુલાસા થઈ શકે તેમ છે આ ઘટના વિશે તમારું શું કહેવું છે અમને કોમેન્ટ કરી જરૂરથી જણાવશો અને આવી અવનવી અપડેટ્સ માટે જોતા રહો વેબ